Hello everyone, I hope you all are fine and welcome back to my YouTube channel Trending IELTS. Today I'm going to share with you a new topic and that is snacks. And the first one question related to this topic is what snacks do you like to eat? कौन से snacks आपको खाने पसंद है? And the answer is I like to eat healthy snacks like protein bars and roasted savory mixtures that are light and nutritious because I am a health conscious person. मुझको हेल्थी स्नैक्स खाना पसंद है जैसे कि प्रोटीन बार्स और रोस्टेड मींस बेक्ड सवेरी मींस जो साल्टी और टेस्टी मिक्सचर्स होते हैं जो लाइट होते हैं और न्यूट्रिशियस होते हैं क्योंकि मैं एक हेल्थ कॉन्शियस पर्सन हूँ. एंड द सेकेंड वन क्वेश्चन इज इट हेल्दी टू ईट स्नैक्स? क्या स्नैक्स को खाना हेल्दी है? एंड द आंसर इज़ येस, देयर इज़ नो हार्म इन स्नैकिंग बट इट शुड बी एट अ लिमिट. स्नैक्स को खाने में कोई हार्म नहीं है मगर ये एक लिमिट तक खाने चाहिए. सो इफ़ यू आर हंग्री देन इट इज़ परफेक्टली फाइन टू हैव सम फ्रूट्स. अगर आप हंग्री हो तो ये परफेक्टली फाइन है अगर आप कुछ फ्रूट्स खा रहे हो. बट व्हेन पीपल ईट जंक फूड बिटवीन मील्स दैन इट इज़ रियली अनहेल्दी. मगर जब लोग जंक फूड खाते हैं मील्स के बिटवीन तो ये उनके लिए अनहेल्दी है. एंड द थर्ड वन क्वेश्चन इज़ डिड यू ऑफन ईट स्नैक्स व्हेन यू वर यंग? क्या जब आप यंग थे उस टाइम पर आप ज़्यादातर स्नैक्स खाते ही रहते थे? एंड द आंसर इज़ ड्यूरिंग माई यंग डेज स्नैक्स वर माई फेवरेट. मेरे यंग डेज़ के ड्यूरिंग स्नैक्स मेरे फेवरेट थे. एंड आई लाइक टू ईट चॉकलेट्स, आइसक्रीम्स, केक्स, कैंडीज़ एंड बिस्किट्स. और मुझको चॉकलेट्स, आइसक्रीम, केक्स, कैंडीज़ और बिस्किट्स खाना बड़ा पसंद था. But my parents always keep an eye, which means kept a careful observation. मगर मेरे पेरेंट्स हमेशा ही ध्यान रखते थे on me so that I would not eat a lot, so that मैं ज़्यादा स्नैक्स भी ना खाऊं ज़रूरत से. And the fourth one question is when do you usually eat snacks now? अब आप कब यूजली ज़्यादातर है स्नैक्स खाते हो? The answer of this question is now snacks are an integral part of my daily diet. अब snacks जो हैं वो एक important part है मेरी daily diet का. Mostly I eat snacks in evening while watching TV. ज़्यादातर मैं snacks evening में खाता हूँ TV देखते हुए. Sometimes during the day if I feel hungry I take the snacks. और अगर दिन के दौरान कभी कभार मुझको भूख लग जाए तो उस टाइम पर भी मैं स्नैक्स खा लेता हूँ. एंड द फिफ्थ वन क्वेश्चन इज़ डू यू थिंक इट इज़ हेल्दी फॉर यू टू ईट स्नैक्स? क्या आपको लगता है कि आपके लिए हेल्दी है स्नैक्स खाना? एंड द आंसर इज़ अनडाउटेडली, इसमें कोई डाउट नहीं है. स्नैक्स आर हेल्दी फॉर मी. स्नैक्स मेरे लिए हेल्दी है. फॉर आई डोंट ईट एक्सेसिव. फॉर मीन्स बिकॉज, क्योंकि मैं ज़्यादा एक्सेसिवली नहीं खाता हूँ स्नैक्स को. Of all in snacks, mostly I prefer fruits, nuts, lower fat yogurt and cheese. और स्नैक्स में मोस्टली मैं प्रेफर करता हूँ फ्रूट्स को, नट्स को, लोअर फैट कम फैट वाले योगर्ट को एंड चीज़ को. हाउएवर इफ़ आई ईट जंक फूड्स और excessively sugary stuff then they will definitely have an adverse impact on my हेल्थ. अगर मैं जंक फूड खाऊंगा और एक्सेसिवली शुगरी स्टफ़ मीन्स जिसमें ज़्यादा शुगर होती है वो वाला स्टफ़ खाऊंगा तो फिर डेफिनेटली स्नैक्स का मेरी हेल्थ पर एडवर्स इम्पैक्ट पड़ेगा. सो इट्स आवर लास्ट क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस टॉपिक. आई होप यू लाइक माई वीडियो एंड इफ़ यू लाइक माई वीडियो देन लाइक इट, शेयर इट विद अदर्स एंड ऑल्सो सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू.